Congratulations. I love you. महबूबा मैं तेरी महबूबा महबूबा मैं तेरी मजा आया। सो गाइज आप लोग के लिए नीटडी कमाल के वास्ते वीडियो फुल स्क्रीन में लिरिक्स सॉन्ग के साथ लेके आ गए। इस तरह की वीडियो आप भी क्रिएट करना चाहते हैं दोस्तों, वीडियो के सिलसिले बने रहना है। सो फ्रेंड वीडियो में जितना मेटल की जो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाए वहाँ से डाउन कर लीजिएगा। उससे पहले सो वीडियो के लाइक कर दे, चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब कर कॉल पर सेलेक्ट कर दीजिएगा। चलिए बिना बकवास के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड आप अपना कैन बटन करने के बाद क्लिक आइकन पर क्लिक करना। उसके बाद सो 9 बार 16 को सेलेक्ट करना। नेक्स्ट पर क्लिक कर देना दोस्तों। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद फोन का गलिया ओपन इमेज पर क्लिक करके ब्लैक इमेज को ले लीजिएगा। सिंपली ब्लैक इमेज को लेने के बाद जितना आप वीडियो अपना टाइमलाइन खींच लीजिएगा। सिंपली टाइमलाइन खींचने के बाद ऊपर सही कर लेंगे। सो फ्रेंड सही करने के बाद वीडियो की स्टार्टिंग में आ जाएगा। वीडियो की स्टार्टिंग में आने के बाद लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लीजिएगा। सो फ्रेंड मीडिया पर क्लिक करने के बाद बिना बैकग्राउंड वाला फोटो लेंस तो आप जिस भी फोटो को ऐड करना चाहते हैं बैकग्राउंड रिमूव कर लीजिएगा। सिंपली तो बैकग्राउंड रिमूव करना नहीं जानते दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे। इस वीडियो को देखने के बाद सिंपली उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। सिंपली बिना बैकग्राउंड वाला फोटो लेने के बाद इतना वीडियो टाइमलाइन खींच लीजिएगा। सिंपली टाइमलाइन खींचने के बाद सो क्रॉपिंग वाला आइकन पर क्लिक करके दोस्तों नीचे वाला पार्ट को इस तरह से कट कर लीजिए। पहले मास्क को इनेबल करेंगे। मास्क को इनेबल नीचे वाला पार्ट को दोस्तों फेदर को यहाँ फुल कर लेंगे। फेदर को बड़ा कर फुल करने के बाद सिंपली दोस्तों फिर से इमेज पर क्लिक कर दोस्तों कुछ इतना बड़ा करके हम लगा लेते हैं। कुछ इतना बड़ा करके लगाने के बाद सिंपली ऊपर सही कर लीजिएगा। सही करने के बाद सो फ्रेंड वीडियो की स्टार्टिंग में आ जाएगा। क्रॉपिंग में क्लिक करके और काट ले दोस्तों हल्का। काटने के बाद सिंपली दोस्तों कुछ इस अल्फाबेट पर जाने के बाद सिंपली अल्फाबेट को यहाँ पर दोस्तों हमें 80 कर लेते हैं। 80 करने के बाद सिंपली पर सही कर लेंगे। सही करने के बाद सो फ्रेंड लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लीजिए। सो फ्रेंड मीडिया पर क्लिक करने के बाद सो एक यहाँ दोस्तों ले लेंगे दोस्तों बैकग्राउंड वाला इमेज। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे, वहाँ से डाउन कर लीजिएगा। सिंपली लाइट वाला बैकग्राउंड लेने के बाद इतना वीडियो टाइमलाइन खींच लीजिएगा। टाइमलाइन खींचने के बाद इसमें ऑप्शन चल जाए। इसमें ऑप्शन जाने के बाद दोस्तों दोस्तों ऑप्शन को दोस्तों माइनस 100 कर लेते हैं। माइनस 100 करने के बाद सिंपली ऊपर सही कर लीजिएगा। सही करने के बाद ब्लेंडिंग पर क्लिक करके स्क्रीन करके ऊपर सही कर लीजिएगा। सही करने के बाद कुछ ब्लैक हट जाएगा। हटने के बाद सिंपली दोस्तों लेफ्ट साइड में ऊपर की तरह इस तरह लगा लेंगे। लगाने के बाद सिंपली दोस्तों फिर से इमेज पर क्लिक कर थ्री पर क्लिक कर डुप्लीकेट कर लीजिएगा। डुप्लीकेट करने के बाद राइट साइड दोस्तों छोटा करके लगा लेते हैं। राइट साइड से ऊपर से लगा लेते हैं। लगाने के बाद सिंपली पर सही कर लीजिएगा। सही करने के बाद वीडियो के स्टार्टिंग में आ जाएगा। उसके बाद लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लेंगे। सो फ्रेंड मीडिया पर क्लिक करने के बाद सो यहाँ दोस्तों टेम्पलेट ले लेंगे। इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। सिंपली सो टेम्पलेट को फुल स्क्रीन कर लीजिएगा। फुल स्क्रीन करने के बाद आपको चल जाए ब्लेंडिंग पर जाने के बाद सिंपली स्क्रीन के ऊपर सही कर लीजिएगा। सही करने के बाद दोस्तों आपका ब्लैक कलर हट जाए। हटने के बाद सर वीडियो की स्टार्टिंग में आ जाएगा। एक बार प्ले कर रहे थे कुछ तरह से वीडियो आपका बन जाएगा। सिंपली से बनने के बाद सो वीडियो की स्टार्टिंग में आ जाएगा। लेयर पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक कर लीजिएगा। सो फ्रेंड मीडिया पर क्लिक करने के बाद सो आप फोटो को लगाए उस वाला दोस्तों बैकग्राउंड वाला फोटो को ले लीजिएगा। सिंपली बैकग्राउंड वाला फोटो लेने के बाद सो वीडियो स्टार्टिंग में आ जाएगा। ऊपर से कट कर लेंगे। कट करने के बाद सिंपली दोस्तों बैकग्राउंड वाला फोटो लेने के बाद जितना वीडियो टाइमलाइन खींच लीजिएगा। टाइमलाइन खींचने के बाद क्रॉपिंग पर क्लिक करके दोस्तों मार्क्स को इनेबल करके दोस्तों यहाँ दोस्तों इस वाला आइकन पर क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करने के बाद सिंपली दोस्तों इस वाला आइकन को ले लीजिएगा। सिंपली गोल वाला लेने के बाद सो आपको दोस्तों फोटो में कुछ तरह से आपको सेव कर लीजिएगा। सिंपली से सेव करने के बाद सो सही कर लेंगे। सही करने के बाद कुछ इस तरह से आपका दोस्तों फोटो आपका गोल हो जाएगा। सिंपली हो जाने के बाद उसको छोटा करके दोस्तों लेफ्ट साइड से ऊपर से लगा लेंगे और इसको छोटा कर लेते हैं। छोटा करके लगाने के बाद सिंपली दोस्तों ऊपर सही कर लीजिएगा। सही करने के बाद सब फ्रेंड वीडियो स्टार्टिंग में आ जाएगा।
वीडियो स्टडी में आने के बाद लेयर पर क्लिक करके दोस्तों टेक्स्ट पर क्लिक कर लीजिएगा। टेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आप जिस भी नाम को लिखना है दोस्तों यहाँ से नाम लिख लीजिएगा। सिंपली हम नाम लिख लेते दोस्तों। लिखने के बाद सिंपली दोस्तों आपको इसे छोटा कर लेते दोस्तों। छोटा के ऊपर के साइड लगा लेंगे। लगाने के बाद सिंपली दोस्तों जितना वीडियो ना टर्मिनल खींच लीजिएगा, एडजस्ट कर दीजिएगा। इस तरह एडजस्ट करने के बाद सिंपली दोस्तों जितना वीडियो टर्मिनल खींच लीजिएगा। सो पर टर्मिनल खींचने के बाद सो ऊपर सही कर लेंगे। सही करने के बाद सो वीडियो स्टडी में आ जाए। वीडियो स्टडी में आने के बाद लेयर पर क्लिक करके मीडिया क्लिक कर लीजिएगा। सो फ्रेंड मीडिया क्लिक करने के बाद दोस्तों एक टेम्पलेट ले लेंगे। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। सिंपली टेम्पलेट को दोस्तों फुल स्क्रीन कर लें। फुल स्क्रीन करने के बाद चल जाए दोस्तों ब्लेंडिंग पर। ब्लेंडिंग पर जाने के बाद सिंपली स्क्रीन के ऊपर सही कर लीजिएगा। सही करने के बाद कुछ से वीडियो आपका बनकर तैयार हो जाएगा। एक बार प्ले करके दिखाते हैं। वीडियो आपका बनकर तैयार। सिंपली फोन में सेव करने के लिए ऊपर एरो आइकन पर क्लिक करना तो यहाँ से फोन में सेव कर लीजिएगा। इससे वीडियो आपका फोन में सेव हो जाएगा। सो फ्रेंड वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दे। चैनल पर नहीं आए चैनल को सब्सक्राइब कर सेलेक्ट कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।